और हिंदू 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 उठो मैं पहले तो मैं उनका अभिनंदन करना चाहता हूं क्योंकि बीच में हमारे मुख्यमंत्री जी ने कहा था कि ये तो पप्पू तो उन्होंने अपने मुख्यमंत्री जी कोई पप्पू कैसे हैं वो आज साबित कर दिया और किसी ने तो हिम्मत दिखाई आशीष शैलार का आशीष शैलार को मैं धन्यवाद देना चाहता हूं हिम्मत दिखाई है उन्होंने जो उनका सब कारोबार चला हुआ है वो चोरी का मामला है वोट चोरी कर कर उन्होंने सरकार बनाई है और वो उन्होंने आज सबके सामने लाया है और हमारी जो मांग है हमने ऐसे कभी नहीं कहा कि सिर्फ इनके जो वोट है ये काटो और इनके वोट रखो हमने तो पूरी जो लिस्ट है उसमें सुधार करने की आवश्यकता है और यही मांग लेके हम आगे जा रहे तो कभी हमने उसमें धर्म की बात नहीं की हमने बोगस वोटर की बात की है लेकिन इसके बावजूद मैं आशीष शेलार जी का अभिनंदन करना चाहता हूँ कि उन्होंने एक हिम्मत दिखाई है अपने शीर्ष नेतृत्व के खिलाफ सबके सामने बात करने की इसलिए मैं उनको धन्यवाद देना चाहता हूँ अगर वो चाहते हैं तो हमारे साथ हम जब अदालत में जा रहे हैं तो आशीष तो तो पवार है, है, है उसे माफी की आदत जो है वो ठीक नहीं है किसानों के लिए और अपना वादा जो चुनावी वादा वो नहीं, नहीं ये इत, क्या कहू मैं उनके लिए इतनी गंदी सरकार गिरी हुई सरकार मैंने देखी नहीं थी एक तो झूठ बोला उस वक्त अब वोट चोरी का भी मामला सामने आया है ये चोरी करके उन्होंने सरकार बनाई है और लोगों को जो कहा गया था कि हम आने के बाद हम कर्जा मुक्ति करेंगे मुख्यमंत्री जो आज के मुख्यमंत्री है उनका बयान है सबके सामने आप ही के माध्यम से हमने देखा है तो उन्होंने कर्जा जो काश्तकार है उनकी कर्जा मुक्ति वो तो होनी ही चाहिए और इसलिए मैं स्वयं जा रहा हूँ आने वाले चार पाँच तारीख से लेकर आठ तारीख तक कि जो भी पैकेज सरकार ने डिक्लेअर किया था उनमें से कितना लाभ प्रत्यक्ष रूप में हमारे जो कष्ट कर उनको हुआ है तो शनिवार जी, जी जो आंदोलन हुआ।, हुआ।, हुआ उस आंदोलन में कांग्रेस के, के, के प्रदेश के शनिवार को जो आंदोलन हुआ उसमें कांग्रेस के प्रदेश के मुखिया हो या तो मुंबई अध्यक्ष वर्षा गायकवाड़ हो शामिल नहीं हुए अब सत्ताधारी कह रहे हैं कि कांग्रेस दिल से नहीं चाहता कि मन आपके साथ और एमबीए में इसलिए मैं फिर से आशीष का अभिनंदन करना चाहता हूँ तो कर तो कि ऐसे लोग ज्यादा देर तक आप उनको दबा नहीं सकते एक परिसीमा होती है अन्याय की भी परिसीमा होती है तो शायद शेलार जी के ऊपर बहुत सारा अन्याय हुआ है इसलिए वो बोल रहे हैं और उन्होंने देवेंद्र जी क्यों ही पप्पू ठहराया है तो उसके लिए उनको मैं धन्यवाद देता हूँ तो आप पूरे महाराष्ट्र में पप्पू कौन है वो आशीष शेला ने बताया नाही पण एक गोष्ट आणखीन एक नाही एकच एकच नाही नाही एक एक मला पूर्ण करू द्या की मला एक गोष्ट कळत नाही की आम्ही जे म्हणतोय की निवडणूक आयोग हा भाजपचा नोकर आहे कारण आम्ही निवडणूक का आयोगाला जे प्रश्न विचारतोय हो त्याचं उत्तर त्यांचे मालक का देत हो पण आम्ही त्यांना दिलेत ना हे दिले त्यांनी मग निवडणूक आयोगाने आम्हाला सांगायला पाहिजे तुम्ही का बोलताय म्हणजे जो आमचा आमची जी शंका आहे संशय आहे की निवडणूक आयोगाचा सर्व्हर दुसरा कोणतरी हाताळतोय त्याला हे पुष्टी देणार आहे

म्हणजे आता मी बोललो ना की हा अन्याय सोसण्याची एक ताकद असते ती संपली का लोक उठाव करतात जसं आज आशिष शिलांनी केले तसं चंद्रकांत दादानी केलेलं आहे म्हणून मी त्यांना धन्यवाद देतो आणि शिवसेनेचं नाव हे दुसऱ्या कोणालाही देण्याचा अधिकार कोणालाही नाही निवडणूक आयुक्ताला सुद्धा नाही म्हणून मी पहिल्या निवडणूक आयुक्तांना धोंड्या म्हटलं होतं आत्ता जर ते पना करते असेल तर या आयुक्तांनी मी गोट्या म्हणेन तो जी, में दो बड़ा मुद्दा है इस का और चोरी का और इस बीच में राष्ट्रीय जो मध्य मातृ है वो उसकी प्रदर्शनी लगवाई है और तो, क्या ये मैं, मैं, तो मैं तो पहले दो मुद्दे पर बात करना चाहता हूँ एक एक मुद्दे ये क्या करते हैं की अगर कुछ बातें उनके गले तक आती है तो वो गुमराह करते गुमराह करते फिर देशभक्ति आती है ये देश के आजादी की जो आजादी का जो संग्राम था, उसमें ये कोई नहीं थे, इसलिए मैंने परसों के मेरे भाषण में कहा था कि ये है जो झूठे, मनसे सोबिक तो आलो आहो मनस एकत्र जेव्हा जाहीर होईल तेव्हा थांबा ना पण येऊ द्या ना सगळ्या गोष्टी आता पहिला मुद्दा महत्त्वाचा असा आहे की ह्या सदोष याद्या घेऊन आता ह्या याद्यांमध्ये एवढा घोटाळा आहे भ्रष्टाचार आहे गोंधळ आहे सर्व पक्षांनी मान्य केलेलं आहे आता हे सगळ्या पक्षांना पटलेलं आहे तरी निवडणूक आयोगाच्या बोकांडी जाऊन बसलं पाहिजे आणि त्यांना सांगायला पाहिजे की आम्ही निवडणुकीला आम्ही तयार आहोत तुमची तयारी झालेली नाहीये कारण एकतीस जानेवारी ही, एक जाने ही सर्वोच्च न्यायालयाने जी तारीख दिलेली त्याच्या आत या जर का याद्या सुधारल्या तर निवडणुका घ्यायला पाहिजेत सर्वोच्च न्यायालय कधी असं सांगणार नाही की वाटेल ते करा खोटं तर खोटं बोगस तर बोगस दुबार तर दुबार तुम्ही निवडणुका घ्या असा सर्वोच्च न्यायालयाचा आदेश नाही आहे त्याच्यामुळे या सगळ्या गोष्टी आमच्या गोष्टी ज्या आहेत त्या चालू आहेत पहिलं लोकांना जागरूक करणं जाग आणणं ये तो है।, है और पूरा स्टेडियम मुझे नहीं लगता है कि पहली बार पहले, इसके पहले, इससे पहले कभी इतनी भीड़ वुमेन्स क्रिकेट के लिए हुई थी और मैं देख रहा था वो जो अपनी सारी लडक्या आहे क्रिकेटर्स आहे क्या बहुत ती बहुत ही बढिया प्रदर्शन रहा और सबका मैं अभिनंदन करतो अच्छा की बात ये छेडी सगळ्यांचं काल काल आपण महिला क्रिकेट जशात वर्ल्ड कप जिंकलो मला वाटतं पहिला प्रथम जिंकलो सगळ्या आपल्या महिला क्रिकेटपटूंचं मी मनापासून अभिनंदन करतो कारण मध्ये मध्ये मी टी लावून बघत होतो पहिल्या प्रथम एवढी गर्दी ही महिला क्रिकेटच्या वर्ल्ड कपला कदाचित झाली असेल पण अप्रतिम खेळले अप्रतिम म्हणजे त्यांची बॅटिंग स्टाईल वगैरे सुद्धा जी आहे खूपच अप्रतिम आहे त्यांचं सगळ्यांचं मी मनापासून खूप खूप अभिनंदन करतो आणि आगे बढते अरे अभि छोड ना वो चोरी, वो चोरी का महिने कैद्या ना और क्या रिपीट और आपण नेमकं काय रिपीट करू अच्छा हाँ जैसे मैंने परसों मोर्चा के सामने बात कही कि मैंने हमारे जितनी शिवसेना की शाखाएं हैं सारे लोगों को मैंने निर्देश दिए हैं कि हम अपने इलाके में रहने वाले जो मतदाता है उनकी सहायता के लिए एक केंद्र शुरू करें जिसमें मैं सबके लिए आवाहन यानी विनती करता हूँ मतदाता है आप जाकर वहाँ खुद भी देख सकते हैं हमारे लोग भी आपके घर में आएंगे और दो चीज़ें हैं आने वाले चुनाव में आपका नाम मतदान मतदान सूची में है या नहीं है आप स्वयं चेक करें और दूसरी बात है जो अहम बात है कि आपकी इजाज़त के बिना आपको दिखाई देने वाले नहीं हैं ऐसे कुछ चुनाव आयोग के जाना अपन भुताट की बन ऐसे कुछ लोग आ, आपके घर में रहे तो नहीं रहे ना ये भी देखें और ख़ास कर कर एक जुलाई के बाद जो हमारे युवा हैं युवती भी है युवा भी है अठारह साल की उनकी उम्र हुई है उनको तो मतदान करने का अधिकार मिलना ही चाहिए तो ऐसे सारे लड़के और लड़कियां आकर हमारे शाखा में उनका नाम रजिस्टर करें ठीक है सर धन्यवाद जय हिंद जय म